ये रेमेडी मैं उस सिलसिले में लेके आई हूँ ताकि जो बच्चे को खांसी है इतनी ज़्यादा कि बच्चा खाया पिया भी उल्ट देता है, क्या कर देता है, ये उसके लिए है। एंटीबायोटिक की तरफ जाने से पहले ये रेमेडी ज़रूर इस्तेमाल करें, इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। जो बड़े हैं जिनको खांसी जिनकी ख़त्म नहीं हो रही, ये उनके लिए बहुत मुफीद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। हसपाक चैनल में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। वीवर्स, आज जो मैं आपके लिए रेमेडी लेके आई हूँ वो फिर मैं बच्चों के लिए ही लेके आई हूँ, क्योंकि बच्चों को लेके माएँ बहुत परेशान होती हैं। तो उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि नई से नई अच्छी से अच्छी मुफीद वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। वीवर्स, आज जो मैं रेमेडी आपके लिए लेके आई हूँ वो एक मेरी बेटी, एक माँ जो कि बच्चों को लेके परेशान थी, तो उसने मुझसे पूछा कि आंटी आपने ज़ुकाम के ऊपर तो बनाई है, लेकिन ज़ुकाम के साथ अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, मेरे बच्चे को इतनी ज़्यादा खांसी है कि वो खाया पिया उल्ट देता है, तो ये रेमेडी मैं उस सिलसिले में लेके आई हूँ ताकि जो बच्चे को खांसी है इतनी ज़्यादा कि बच्चा खाया पिया भी उल्ट देता है, क्या कर देता है, ये उसके लिए है। उसमें क्या चीज़ें हैं? उसमें ये चंद चीज़ें हैं। उनमें सौंठ है, ये आपने लेनी है, और 20 ग्राम आप सौंठ ले लें और 20 ग्राम ही आप ये सुहागा ले लें। ठीक है, ये सुहागा है, ये इस तरह की शक्ल है। इसको आपने क्या करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। और खांसी के लिए ख़ास जो है वो है ये बड़ी इलायची। बड़ी इलायची जो है इसके आपने दाने निकाल लेने हैं, ये भी 20 ग्राम आपने लेनी है। इसके दाने निकाल के आपने इसको हल्का सा गर्म कर लेना है। इसी तरह आपने सौंठ को गर्म करना है। सुहागा है जो, उसको मैंने 1 इंच का टुकड़ा लेके बहुत थोड़ा सा मैंने उसको तवे पे मतलब उसको भून लिया है। जब आप तवे पे इसको डालेंगे, इसका थोड़ा सा हिस्सा काट के, तो वो ऐसे लगेगा जैसे कोई बर्फ़ पिघल रही है। वो पिघलेगा और पिघल के फिर वो बिल्कुल सफ़ेद पाउडर की तरह, पाउडर की शक्ल आपने इसको आग पे इतना पकाना है। इसको छोटे छोटे टुकड़े कर लें ताकि इसको पिघलाने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, जैसे वो पिघल के एक जैसा हो जाएगा, बिल्कुल ये सफ़ेद कलर का, इस तरह का देखें, बिल्कुल ये इस तरह, बिल्कुल एक बारीक पाउडर, इसको इस तरह आप करें तो पाउडर बन जाएगा। इसको आपने अच्छी तरह कूट लेना है। उसके बाद जब आप तवे पे इसको गर्म कर लेंगी, ये सफ़ेद कलर का इस तरह का बुरबुरा सा बन जाएगा। इसको आपने बाद में कूट लेना है। कूट के आपने इसको छान लेना है, छानना है। छानने के बाद आपने इसको एक तरफ रख देना है। इसी तरह सौंठ को आपने पीसना है, पीस के इसको अपना इसका ना आपने पाउडर बना लेना है। इसी तरह इसको भी आपने एक साइड पे रखना है। और फिर आपने ये बड़ी इलायची लेनी है, इसके दाने निकालने हैं, छिलकों समेत नहीं, इसके आपने दाने निकालने हैं। दाने निकालने के बाद आपने इन दानों को तवे पे भूनना है। इसी तरह जैसे कि हल्का सा गर्म करने के बाद इसको ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद आपने इसको पीस लेना है। जिन बच्चों को ज़ुकाम है, नाक उनकी बह रही है और साथ खांसी बहुत ज़्यादा है, उसके लिए आपने ये शहद लेना है। ये देखें, ये पाउडर जो है मैंने ये तीनों चीज़ें जो मिक्स की हैं, उसके मिक्स करने के बाद आपने बराबर मिकदार में आधा टीस्पून, अगर आपने 2 चम्मच शहद लेना है, 2 टेबल स्पून शहद लेने के बाद आपने आधा टीस्पून इसमें बड़ी इलायची का पाउडर डालना है, आधा टीस्पून ही आपने सुहागा डालना है और आधा टीस्पून ही आपने उसमें ये सौंठ डालनी है। उसका एक आपने महलूल बना लेना है, वो आपने बच्चों के चटाना है। बच्चे का ज़ुकाम, सुहागा और ये सौंठ, इसमें इतनी कुदरती अफादियत है इस तरह की कि बच्चे को बलगम जो है बच्चे के अंदर ये बनने नहीं देती। ये सौंठ और ये सुहागा, आप बच्चे को सर्दियाँ शुरू होते ही आप बच्चों को ये चटाना शुरू कर दें शहद में, बच्चे को कभी ज़ुकाम नहीं होगा, बच्चे की कभी जो उसकी चेस्ट है वो जाम नहीं होगी, उसमें बलगम रेशा नहीं बनेगा। बच्चा आपका माशाल्लाह ठीक ठाक सर्दियां तंदुरुस्त निकाल देगा। ये बड़ी इलायची जो है ये खांसी में बहुत, या ना सिर्फ बच्चों के लिए
बल्कि ये बड़ी इलायची आप इसके दाने निकाल के, जो बड़े हैं जिनको खांसी जिनकी ख़त्म नहीं हो रही, ये उनके लिए बहुत मुफीद है। इसी तरह ये दाने निकाल के आपने शहद में मिक्स करके ये आप बड़े भी खा सकते हैं। जैसे ही खांसी हो इसको खाएं, इंशाअल्लाह ताला आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। ये तमाम चीज़ें आपने, जैसे मैंने आपको बताया, आपने इनको बराबर मिकदार में लेके आपने शहद में मिक्स करके ये बच्चे को चटाना है। जो बच्चे का ज़ुकाम है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, और जो बच्चा बहुत ज़्यादा खांसी कर रहा है वो भी माशाल्लाह बच्चे का बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर अलग से आप बच्चे को खिलाना चाहते हैं सिर्फ खांसी के लिए, तो भी आप ये सिर्फ बड़ी इलायची के दाने पीस कर आप शहद में मिक्स करके बच्चे को चटाएं, बार बार चटाएं, एक दिन में 4 दफ़ा, 6 दफ़ा, 8 दफ़ा चटाएं। थोड़े से शहद में उंगली के साथ बच्चे को, छोटे बच्चे को चटाएं। ज़रा बड़ा बच्चा है 4 साल का, 5 साल का, उसको ½ टीस्पून दे दें शहद में मिक्स करके। उससे बड़े बच्चे को उससे ज़्यादा दे दें। इंशाअल्लाह ताला बच्चे ये रेमेडी आप इस्तेमाल करें। मैं तमाम माओं से मेरी ये गुजारिश है कि मेडिसिन की तरफ जाने से पहले, एंटीबायोटिक की तरफ जाने से पहले ये रेमेडी ज़रूर इस्तेमाल करें। इनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इंशाअल्लाह ताला आप इसको इस्तेमाल करें, मुझे दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह नई रेमेडी के साथ मैं आपके सामने फिर हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।